इस वीडियो में किताब सही बुख़ारी के बाब मदीना के फजाइल से अहादीस नंबर एक हज़ार आठ सौ अड़सठ से एक हज़ार आठ सौ पचासी तक ली गई है नबी करीम सल अल्लाहअ वसम जब मदीना हिजरत करके तशरीफ़ लाए तो आ हज़रत सल अला वसलम ने मस्जिद की तामीर का हुक्म दिया अब सल अल्लाहअ वसलम ने फ़रमाया ए बन्नु नजार तुम अपनी इस ज़मीन की मुझसे क़ीमत ले लो लेकिन उन्होंने अर्ज़ की कि हम इसकी क़ीमत सिर्फ़ अल्लाह ताला से मांगते हैं फिर हज़रत सल अल्लाह अलह वसलम ने मुश्किन की ख़बरों के मुताल फ़रमाया और वो उखाड़ दी गई वीराना के मुतक हुक्म दिया और वो बराबर कर दिया गया खजूर के दरख्तों के मुत्ल हुक्म दिया और वो काट दिए गए और वो दरख्त कबला की तरफ बिछा दिए गए नबी करीम सल अल्लाह वसलम ने फ़रमाया मदीना के दोनों पथरीले किनारों में जो ज़मीन है वो मेरी जबान पर हरम ठहराई गई हज़रत अब हुररा रज़ीअल्लान्हों ने बयान किया कि नबी करीम सल अला वसलम बन्नु हारसा के पास आए और फरमाया बन्नू हारसा मेरा ख्याल है कि तुम लोग हरम से बाहर हो गए हो फिर अब सल अल्लाह अलह वाल वसलम ने मुड़ कर देखा और फरमाया कि नहीं बल्कि तुम लोग हरम के अंदर ही होजरत सल अल्लाह अल वसम ने फरमाया कि मुझे एक ऐसे शहर में हजरत का हुक्म हुआ है जो दूसरे शहरों को खा लेगा यानी सब का सरदार बनेगा मुनाफिकीन इसे यसरब कहते हैं लेकिन इसका नाम मदीना है वो बुरे लोगों को इस तरह बाहर कर देता है जिस तरह भट्टी लोहे के जन को निकाल देती है अपने फरमाया कि यमन फ़तह होगा तो कुछ लोग अपनी सवारियों को दौड़ाते हुए लाएंगे और अपने घर वालों को और उनको जो उनकी बात मान जाएंगे सवार करके मदीना से वापस यमन को ले जाएंगे काश उन्हें मालूम होता कि मदीना ही उनके लिए बेहतर था और इराक़ फतह होगा तो कुछ लोग अपनी सवारियों को तेज़ दौड़ाते हुए लाएंगे और अपने घर वालों को और जो उनकी बात मानेंगे अपने साथ इराक वापस ले जाएंगे काश उन्हें मालूम होता कि मदीना ही उनके लिए बेहतर था हज़रत अबू रजी अल्लाह रजीअल्लान्हों ने बयान किया कि रसूल अल्लाह सल व अल्ला वलही वसलम ने फरमाया कयामत के करीब ईमान मदीना में इस तरह सिमट आएगा जैसे सांप सिमट कर अपने बिल में आ जाया करता है आज़रत सल अलैहि वसलम ने फ़रमाया था कि अहल मदीना के साथ जो शख्स भी फ़रेब करता है नबी करीम सल असलम जब कभी सफर से वापस आते और मदीना की दीवारों को देखते तो अपनी सवारी तेज़ फरमा देते और अगर किसी जानवर की पुश्त पर होते तो मदीना की मोहब्बत में इसे अल्फाड़ लगाते नबी करीम सल अलैहि वसलम ने फरमाया मेरे घर और मेरे मंबर के दरमियान जन्नत के बाग़ों में से एक बाग है और मेरा मिंबर क्यामत के दिन मेरे हौस कौसर पर होगा रसूल अल्लाह सल अल्लाह वसलम ने फरमाया कि जतनी मक्का में बरकत अता फरमाई है मदीना में इससे दुगनी बरकत जब रसूल करीम सल अला वसलम मदीना तशरीफ लाए तो बकर और बिलाल रजी अल्लाह बुखार में मुब्तला हो गए अबूबकर रजी अल्लाह अनहू जब बुखार में मुबतला हुए तो ये शेर पड़ते हर आदमी अपने घर वालों में सुबह करता है हालांकि इसकी मौत इसकी जूती के तस्मा से भी ज्यादा करीब है और बिलाल रजी अल्लाह अनहू का जब बुखार उतरता तो अब बुलंद आवाज से ये अशार पड़ते काश मैं एक रात मक्का की वादी में गुजार सकता और मेरे चारों तरफ अजहर और जलील घास होती काश एक दिन में मजना के पानी पर पहुंचता और काश मैं श्यामा और तुफैल पहाड़ों को देख सकता कहा कि ए मेरे अल्लाह शीबा बिन रबिया उत्बा बन रबिया और उमिया बिन खलफ मुर्दोदों पर लानत कर उन्होंने हमें अपने वतन से इस वबा की जमीन में निकाला है रसूल अल्लाह सल अल्लाह अलह वही वसलम ने यह सुनकर फरमाया ए अल्लाह हमारे दिलों में मदीना की महब्बत इसी तरह पैदा कर दे जिस तरह मक्का की मोहब्बत है बल्कि इससे भी ज्यादा ए अल्लाह हमारे सा और हमारे मद में बरकत अताफरमा और मदीना की आबो हुआ हमारे लिए सेहत खेज कर दे यहां के बुखार को जहफा में भेज दे आयशा रजी अल्लाहा ने बयान किया कि जब हम मदीना आए तो यह खुदा की सबसे ज्यादा वबा वाली सरजमीन थी उन्होंने कहा मदीना में बथान नामी एक नाला से जरा जरा बदमजा और बदबूदार पानी बहा करता था रसूल अल्लाह सल अल्लाह अल वसलम ने दज्जाल के मुतालिक एक लंबी हदीस बयान की के दज्जाल मदीना की एक खारी शोर ज़मीन तक पहुंचेगा इस पर मदीना में दाखला तो हराम होगा मदीना से इस दिन एक शख्स इसकी तरफ निकल कर बढ़ेगा ये लोगों में एक बेहतरीन नेक मर्द होगा ये फ़रमाया के बुज़ुर्ग तरीन लोगों में से होगा वो शख्स कहेगा कि मैं गवाही देता हूं कि तो वही दज्जाल है मुतल हमें रसूल अल्लाह सल्ला सल वसलम ने इतला दी थी दज्जाल कहेगा क्या मैं इसे कत्ल करके फिर जिंदा कर डालूं तो तुम लोगों को मेरे मामला में कोई शबा रह जाएगा इसके हवारी कहेंगे नहीं चुनाचे दज्जाल उन्हें कत्ल करके फिर जिंदा कर देगा जब दज्जाल उन्हें जिंदा कर देगा तो वो बंदा कहेगा बखुदा अब तो मुझको पूरा हाल मालूम हो गया कि तो ही दज्जाल है दज्जाल कहेगा लाओ इसे फिर کر دوں لیکن اس مرتبہ وہ قابو نہ پا سکے گا रसूल करीम सल अल्लाह वाल वसलम ने फरमाया कोई ऐसा शहर नहीं मिलेगा जिसे दज्जाल पामाल न करेगा सिवाय मक्का और मदीना के उनके हर रास्ते पर सफ़ बस्ता फ़रिश्ते खड़े होंगे जो उनकी हिफ़ाजत करेंगे फिर मदीना की ज़मीन तीन मरतबा कांपेगी जिससे एक एक काफ़िर और मुनाफिक को अल्लाह तला इसमें से बाहर कर देगा आ हजरत सल अल्लाह अलह वाल वसलम ने फरमाया था कि अहल मदीना के साथ जो शख्स भी फरेब करेगा वह इस तरह घुल जाएगा जैसे नमक पानी में घुल जाया करता है